तेनू पीर पे गिद्दड़ नाल अपनी रिश्तेदारी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तुहाडा मेज़बान गुलाम अहमद, तुसीं वेख रहे हो इंटरव्यू टीवी। असीं एक बच्चों की अज बहुत मुनफरद गेम करवानी है। इहदे च असीं बच्चों नूं एक पर्ची देंगे। पर्ची दे विच मुख्तलिफ आवाज़ां और मुख्तलिफ काम ने जिहड़े इन्हां करके दिखाने ने। ठीक है, तो असीं बच्चों नूं मुखातब करांगे। सब तो पहले एक बच्चा आएगा, इन्हां वास्ते पर्चियां आईयां ने। ठीक है, पर्ची चूज करनगे, जिहड़ी इन्हां दे पर्ची दे आई आवाज़ वो निकाल के दिखावणगे। आओ जी भाई साहब, तुहाडा नाम की है? आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। की हाल है जी? ठीक। बह जाओ इजी होके, उधर मुँह करो कैमरे वाले। नाम की है जी? सदीम। सदीम। सदीम साहब एक पर्ची उठाओ तो ओदी पर्ची वेखो की लिखा है, उनकी आवाज़ कट के बहाओ। गीदड़ की आवाज। हाँ क्या? गीदड़ की आवाज। गीदड़ की आवाज़ निकाल के दिखाओ। आऊ। दोबारा। आऊ। गिद्दड़ नाल अपनी रिश्तेदारी है? नहीं। तो फिर आवाज़ कितों सीखी है? सीख ली। चलो ठीक है। ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਕਦੀ ਗਿੱਦੜ ਆਇਆ ਵੀ ਏ? नहीं। ਚਲੋ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਬੰਦਾ ਆਏ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਪਰਚੀ ਚੁੱਕੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਉਹਦੀ ਕਿਸਮਤ ਅਜ਼ਮਾਓ। ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ? ए ले खोती। ਅੱਛਾ, ਖੋਤੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੱਢਣੀ ਹੈ हाँ जी। ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਚਲਾਣਾ ਹੈ? हम चलाना है। ਅੱਛਾ, ਖੋਤੀ ਨੂੰ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਕਿਵੇਂ ਚਲਾਏਗਾ ਬੋਲ ਕੇ? तेनू पीर पे ਬਸ ਇੰਨਾ ਵੀ ਕੀ ਗਿਆ, ਟੁਰ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। आहो। ठीक है, खोती कभी चलाई है? हाँ जी। सही है, चलो भज जाओ फिर। अगर खोती चलाई, खोती ने मारा तो नहीं कभी? नहीं नहीं, टीटी में तेरे मार दी थी। पीठ से मार दी है? हाँ जी। चलो ठीक है। दंद उन्हें ही लादा तोड़े ने। अच्छा आओ आओ। आयो भी अगले भाई आ गए ने। भाईजान नाम की है? फिजान है। फिजान भाई, ओदी पर्ची उठाओ ते दसो तुहाडा की लिखिया ते करके दिखाओ। लंबी छोड़े। लो लम्मी छड्डो तुसी। साले घर ना एक बार चोर आए। अच्छा। अबू मेरे ने सोने की जुत्ती उन्होंने मारी, वो भज गया। ओ तुहाडे घर ते ओने दी जुत्ती आई। सारी गल चोर तां फिर आने ही सी। सोने दी जुत्ती सी। सोने की जुत्ती मारी, वो भज गया। सोने दी जुत्ती लै गई, भज गए? नहीं, सोने की जुत्ती असी उन्होंने मारी, वो भज गया। अच्छा, वो भज गए। हाँ। वो सोने दी जुत्ती लै के भजे ने ते तां ही तां ओ भज गए, नहीं तां उन्हां लै के की करनी नहीं, सी? उन्होंने सोने की जुत्ती मारी, उंज ही भज गया। अच्छा चलो ठीक है जी। छड़ गए जुत्ती, ਇਹਦਾ मतलब ऐ सही लम्मी छड़ी है। चलो साई, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? शाहद। ਸ਼ਾਹਦ ਸਾਹਿਬ ਪਰਚੀ ਚੁੱਕੋ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੀ ਕਿਸਮਤ ਦੱਸੋ। ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਸਮਤ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆਇਆ ਇਹ ਵੇਖੋ ਜੀ। बकरा कैसे बोलता है? क्या? बकरा कैसे बोलता है? ਬੱਕਰੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੱਢ ਕੇ ਵਹਾਓ, ਕੈਮਰੇ ਵਾਲੇ ਮੂੰਹ ਕਰੋ। सही तरह कड्डो, मुंह शर्मावे क्यों ये? इधर राणा साहब को आ गए ने, इन्हों को भी एक आती। राणा साहब बोले कैमरा करे, ये हाथ ला दो राणा साहब। राणा साहब कुछ भी नहीं होता। राणा साहब ने अपने इलाके दे, राणा साहब डर गए ने। चलो ये मुंह कर लो। सही तरह ये में तो बकरे का जिवें गला बैठा होंदा। चलो ठीक है जी। अगला बच्चा केड़ा? लो जी, तुहाडी पर्ची ते की लिखा चेक करो। नाम की है? जिशान। ओ जिशान। जिशान साहब की है ना? मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल की आवाज। केड़ी आवाज है? मोटरसाइकिल नहीं है, कोई और ही आवाज है। वाशरूम में तो नहीं बैठे ये? चलो ठीक है जी। नाज़रीन, वीडियो किस तरह की लगी, लाइक कमेंट कर दिया, ये चैनल को सब्सक्राइब कर दिया। अस्सलाम वालेकुम।